बहुत कफ हुआ है गाइस, क्या बताऊँ। मतलब ना एकदम यहाँ मेरा दुख रहा है, मेरा बात नहीं हो रही है, समझ में आ रहा है ना, बात नहीं कर पा रहे, ना ज़्यादा मेरी तबीयत खराब है। देखो कफ कैसे गिरेगा। देख रहे हो ना, बहुत कफ गिर रही है, ना कुछ मुंह का स्वाद आ रहा है, ना हम कुछ अच्छे से सूंघ पा रहे, कुछ नहीं, गला पूरा पकड़ा हुआ है। मोटा मोटा कफ है। मोटा मोटा कफ है। बहुत कफ है, बहुत कफ। सुबह ना जब ब्रश किए थे ना, सब सोचे थे कि वीडियो बनाएंगे, मगर मोबाइल पास में नहीं था, तो इसीलिए ना अभी हम जस्ट ब्रेकफास्ट किए और बहुत गला खुजली हो रही है। बहुत निकला इतना कफ, और वाइट कलर का कफ नहीं है, सब ना ब्राउन ब्राउन कलर का कफ है। दिखाती हूँ मैं, ये देखो, देख रहे हो। देख लो कितना देखो, जाने दे। चलो बाद में और कब निकलेगा ना और बनाते हैं। चलो बाय।